अरे भगवान, ये पागल लड़की अपने फोन के सामने भुट्टे को टेढ़ा कर कुछ ऐसा करने लगती है जैसे मानो ये लड़की भुट्टे के ऊपर खड़ी है। मतलब गजब यार। और अब दोस्तों, ये पागल लड़का भी अपने फोन के सामने तरबूज के साथ सिक्कों को रखकर कुछ ऐसा करने लगता है जैसे मानो यह लड़का तरबूज में से सिक्के निकाल रहा है। मतलब अमेजिंग यार। और अब दोस्तों, यह पागल लोग भी अपने फोन के सामने छोटे घोड़े को रखकर कुछ ऐसा करने लगते हैं जिसका फाइनल रिजल्ट देखकर आप भी चौंक जाएंगे। पर उससे पहले ये वीडियो खूबसूरत लड़कियों का होता था, तो आप लोग तो भर भर के लाइक करते थे। तो आज मैं देखता हूँ अपने प्यारी सी माँ के लिए कौन कौन इस वीडियो को एक लाइक एक सब्सक्राइब करता है और साथ ही कमेंट में आई लव यू मॉम डैड लिखता है। और जो लोग अपने माँ बाप की इज्जत नहीं करते वह कृपया इस वीडियो से दूरी रहे। और अंत में ये पागल लोग कुछ ऐसा करने लगते हैं जैसे मानो ये लोग घोड़े के ऊपर बैठे हैं।